सिंगल मोड स्टेप इंडेक्स फाइबर। इसमें मध्य कोर सेंट्रल कोर बहुत पतला होता है तथा इसका डायामीटर 5 माइक्रोमीटर से 10 माइक्रोमीटर होता है तथा अपवर्तनांक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू 1.5 होती है। और क्लैडिंग का डायमीटर 125 माइक्रोमीटर होता है तथा इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.48 होता है। मल्टी मोड स्टेप इंडेक्स फाइबर, इसकी मध्य कोर अपेक्षाकृत मोटी होती है तथा इसका डायमीटर लगभग 50 माइक्रोमीटर होता है। मल्टी मोड ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर, इसमें मध्य कोर और क्लैडिंग के मध्य सेपरेशन क्लियर कट नहीं होता है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मध्य में अधिकतम होती है तथा बाहर की ओर घटती है। ऑप्टिकल फाइबर में ट्रांसमिशन ऑफ लाइट इन ऑप्टिकल फाइबर, यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पर आधारित होता है, जिसको निम्न प्रकार से समझाया जा सकता है।